नमस्ते। आज मैं एक चाइना में एक रोबोट आर्म बनाने के एक कारखाने में हूँ और ये रोबोट आर्म ऑटोमेटिकली वेल्डिंग कर सकते हैं। और कैसे मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ एक क्या है, टीचिंग पैड है और यहाँ आप देख सकते हैं एक्स वाई एंड जी। एक्स को कंट्रोल, ये मूवमेंट कैसे करते हैं, ये ऐसे या ऊपर नीचे कैसे मूवमेंट, ये मूविंग पैड्स। तो इस मशीन के जरिए ये रोबोट आर्म सिखाएंगे और फिर आदेश देने के बाद ये रोबोट आर्म ऑटोमेटिकली वेल्डिंग कर सकते हैं। देखो, Full speed already. Yes, it's almost.